दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल क्रेजी ज्ञान पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन की जो वॉल्यूम है, स्पीकर की जो आवाज़ है वो काफ़ी कम है, जब भी आप अपने फ़ोन पर किसी से बात करते हैं या फिर आप अपने फ़ोन में कोई गाना सुनते हैं या फिर कोई फिल्म देखते हैं, उस दौरान आपके फ़ोन के स्पीकर की जो आवाज़ है काफ़ी कम आती है। खासतौर पर दोस्तों आपके फ़ोन की जो स्पीकर की आवाज़ है उस टाइम काफ़ी कम हो जाती है जब आप अपने फ़ोन पर किसी से बात करते हैं, चाहे वो ऊपर वाला स्पीकर हो या फिर आपके फ़ोन में जो नीचे वाले स्पीकर होते हैं उनमें से काफ़ी कम आवाज़ आती है, जिसके चलते दोस्तों आपको जो सामने वाले बंदे की जो आवाज़ है वो साफ साफ सुनाई नहीं देती है, क्लियर सुनाई नहीं देती है। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को एक ऐसी सेटिंग के बारे में बताऊंगा जिस सेटिंग को आप अपने फ़ोन में करके आप अपने फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को 400 गुना तक बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये जो ट्रिक अगर आप अपने फ़ोन में कर लेंगे, सेटिंग कर लेंगे, उसके बाद आप अपने फ़ोन की वॉल्यूम की आवाज़ को 400 गुना तक बढ़ा सकते हैं। उसके बाद जब भी आप अपने फ़ोन पे किसी से बात करेंगे, गाना सुनेंगे या फिर कोई फिल्म देखेंगे तो आपके फ़ोन की जो आवाज़ है आपको काफ़ी ज़्यादा लगने वाली है। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि ये कौन सी सेटिंग है और कैसे सेटिंग को आप अपने सभी फ़ोन में कर सकते हैं, तो चलिए अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों इस सेटिंग के बारे में बताने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो आप सभी को वीडियो को लाइक कर देना है। इसके बाद अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है। बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर देना है। इसके बाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में आके आप सभी को छोटा सा कमेंट भी लिख देना है। तो कमेंट में आप सभी को लिख देना है 400%, ठीक है, और ये लिख के आप सभी को सेंड कर देना है। अब जैसे ही आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कौन सी सेटिंग है जिस सेटिंग को आप अपने किसी भी फोन में करके, चाहे आपके पास कोई सा भी फोन हो, उस फोन में करके कैसे आप अपने फोन के स्पीकर की वॉल्यूम की आवाज को 400% तक बढ़ा सकते हैं। दोस्तों ये जो सेटिंग है, सेटिंग को करने के लिए आप सभी को अपने फोन में इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा। अब डाउनलोड करके जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ज्यादा सेटिंग नहीं करनी है, सिंपली आप सभी को इस बटन को ऑन कर देना, ठीक है। इस बटन को जैसे ही ऑन करेंगे तो यहाँ से दोस्तों आप अपने वॉल्यूम की आवाज को बूस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने सबसे पहले 40% का ऑप्शन आ जाता है, यानी अगर आप अपने फोन में यहाँ पर 40% सेट कर देंगे तो आपकी फोन की आवाज 400 गुना तक बढ़ जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों आप कोई गाना बजा के खुद चेक कर सकते हैं कि आपके फोन की जो आवाज है वो बढ़ी है फिर नहीं बढ़ी है। अगर आपको और भी ज्यादा बढ़ाना हो तो यहाँ पर आपको 60% कर देना है। आपको दोस्तों 60% से ऊपर नहीं करना। उसके बाद दोस्तों आप अपने फोन में गाना बजा के चेक कर लीजिएगा या फिर मूवी चला के चेक कर लीजिएगा या फिर किसी को कॉल कर लीजिएगा, उस दौरान भी आप चेक कर सकते हैं कि आपके फोन की जो आवाज है वो 400 गुना या फिर 600 गुना तक बढ़ चुकी होगी। एक बार इस सेटिंग को आप अपने फोन में करके देखिए, आपके पास कोई सा भी फोन हो, सभी फोनों में ये जो सेटिंग है काम करने वाली है। उसके बाद आपके फोन में अगर वॉल्यूम की आवाज कम है या फिर स्पीकर की आवाज काफी स्लो है तो इस सेटिंग को करने से आपके फोन की आवाज काफी ज्यादा बढ़ जाएगी और यहां से आप खुद भी चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको ये जो सेटिंग है पसंद आई है, वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। थैंक यू।